अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, अल्लाह पाक आप सबको अपने ईमान में रखे। रिबत आपों के किचन में वेलकम। आज मैं बना रही हूँ चिकन कढ़ाई। चिकन मैंने आधा किलो लिया है और 3 अदद प्याज लिए है, 2 टमाटर लिए है और ये मसाले हैं। ये 1 चम्मच मैंने नमक लिया है, आधी चम्मच हल्दी ली है, 1 चम्मच मैंने चिकन कौरमा मसाला लिया है, आधी चम्मच ली है दड़ा मिर्च, कुटी हुई लाल मिर्च और आधी चम्मच जीरा भुना हुआ कूटा हुआ और आधी चम्मच मैंने ली है काली मिर्च और 1 मैंने इलायची ली है, दो अद मैंने दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, ये 1 तेज पत्ता लिया है और ये क्या नाम है आधी चम्मच मैंने चिकन पाउडर लिया है, 2 चुटकी मैंने कलवंजी ली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें जाएगा 1 कप ऑयल। सबसे पहले 3 अदद मैंने प्याज लिए थे। अब इसमें इनको हल्का सा ब्राउन करेंगे। हल्का सा ब्राउन हो गया, अब इसको निकाल दें। इसको फिर टमाटरों के साथ ग्राइंड कर लेंगे। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, हल्का सा। इसमें जाएगा आधा चम्मच जीरा, उसके बाद इसमें जाएगा चिकन। अब इसके साथ जाएगा नमक। इसके साथ नमक डालते हैं, बहुत अच्छा इसके अंदर तक चला जाता है। माशाल्लाह बहुत मज़ेदार बनेगा। और इसके अंदर जाएंगे खड़े मसाले, 1 इलायची, 2 अंदर दालचीनी के टुकड़े, तेज पत्ता, अब इसमें जाएंगे ये सारे मसाले। अच्छा, 2 मिनट मैंने इस मसाले को बनाई कर ली है। अब इसके जाएगा ये मैंने जो बनाया टमाटर का और प्याज का पेस्ट। किसी भी चीज़ को ज़ाया नहीं करना चाहिए। मैंने थोड़ा सा लगा था, इसमें पानी डाल के ना ये डाल दिया। माशाल्लाह बहुत मज़े का बनता है। इतना जब मैं बनाती हूँ मेरे बच्चे बहुत शौक से खाते हैं। कहते हैं बस अब ये चिकन कढ़ाई और इसके साथ नान।
अभी कितना टाइम लगेगा इसको? बस 10 मिनट लगेंगे तैयार होने में।